नमस्कार, जय हिंद, राम राम साथियों। जितने भी साथी हैं जो बीएसएफ एसएम एसआई वाली भर्ती का फिजिकल पास कर चुके हैं, अभी आप लोगों की भर्ती प्रक्रिया को लेकर एक बहुत बड़ा नोटिस यहां पर आप लोगों का जारी हो चुका है। और ये वो नोटिस है, जब आपका फाइनल सिलेक्शन होगा तो वो सारे अभ्यर्थी इन ट्रेनिंग सेंटरों में ट्रेनिंग करने वाले हैं। मतलब आपकी जो ये भर्ती प्रक्रिया है ये कब तक कंप्लीट हो जाएगी, इसको लेकर सीआईएसएफ ने जो एचसीएम की जितनी भी वैकेंसी है उन सभी को लेकर एक नोटिस यहां पर जारी किया गया है। जाहिर सी बात है, मैं बात करने वाला हूं आप लोगों की उस भर्ती के बारे में जो बीएसएफ एचसीएम एसआई के तौर पर सीआरपीएफ सीआईएसएफ एसएसबी आईटीबीपी सभी में आपका एचसीएम एसआई का रिक्रूटमेंट आया था, जिसमें आपका फिजिकल सक्सेसफुली कंडक्ट हो चुका है। फिजिकल का आप लोगों का रिजल्ट आ चुका है। अभी आप लोगों का रिटन एग्जाम इसमें होने वाला है। तो यहां पर सबसे पहले मैं बता दूं, यहां पर देखिएगा डायरेक्टरेट जनरल केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल गृह मंत्रालय, और ये 6 अक्टूबर को यहां पर आपका नोटिस जारी किया गया सीआईएसएफ की तरफ से। और ये आपका ड्राफ्ट ट्रेनिंग कैलेंडर है 2026 का। मतलब आप लोगों की जो ट्रेनिंग है वो 2026 में शुरू हो जाएगी एचसीएम वाले साथियों की। इसका मतलब आपकी भर्ती का पूरा प्रोसेस कब तक कंप्लीट होगा, इस नोटिस में सारी चीजें मेंशन की गई है। अब सबसे पहले मैं आप लोगों को यहां पर बताता हूं इस भर्ती के बारे में, उसके बाद में बात करेंगे आप लोगों की ट्रेनिंग वगैरह के बारे में, एग्जाम वगैरह के बारे में। सबसे पहले इस नोटिस में देखिएगा, इस नोटिस में लिखा क्या गया है वो चीज मैं आपको थोड़ा सा हिंदी में बता देता हूं। इस नोटिस में लिखा गया है कि सीआईएसएफ मतलब सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेज प्रशिक्षण कैलेंडर ट्रेनिंग कैलेंडर जारी कर दिया 2026 का, और इसके संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। सबसे पहली जानकारी मैं आप लोगों को बता देता हूं, यहां पर ये इसके पत्र संख्या नंबर आपको मिल जाएंगे जो आपकी ट्रेनिंग होने वाली है उसके बारे में। अभी सबसे पहले बात करेंगे सीआईएसएफ के जितनी भी वैकेंसी आई है उन सभी के बारे में सीआईएसएफ ने कैलेंडर जारी कर दिया और ये बता दिया है कि कब कब हम ट्रेनिंग करवाने वाले। इन्होंने कहा है कि प्रशिक्षण आवश्यकताएं विभिन्न फोर्स हेडक्वार्टर और सेक्टर हेडक्वार्टर की प्रशिक्षण आवश्यकताओं को 2026 के प्रशिक्षण कैलेंडर में शामिल किया गया है। मतलब आप लोगों की भर्ती प्रक्रिया को भी 2026 के कैलेंडर में शामिल किया गया है। अभी मैं आप लोगों को बता दूं बेसिक ट्रेनिंग के बारे में अगर बात करूं तो भाई इन सेंटरों की जो ट्रेनिंग की लिस्ट आई है उनमें सबसे ज्यादा 16,571 आपके कांस्टेबल जीडी वाले साथी होंगे, 1130 आपके कांस्टेबल फायर वाले होंगे, 836 आपके एएसआई और एलडीसी वाले होंगे, 845 आपके कांस्टेबल ट्रेड्समैन और ड्राइवर वाले होंगे, 1161 आपके कांस्टेबल ट्रेडमैन, जो सभी आरटीसी को मिलाकर आप लोगों को यहां पर होने वाले। उसके बाद में देखिएगा इन्होंने कहा कि ये जो कैलेंडर हम जारी किया है ये आप लोगों की अलग अलग आरटीसी के तहत किया गया है। अभी बात करेंगे जो आपका सीआईएसएफ में एचसीएम और एसआई वाली साथियों के बारे में। अभी ये मैं नोटिस आप लोगों को दिखा देता हूं ताकि इससे जुड़े हुए सारे के सारे आप लोगों के डाउट है वो क्लियर हो जाए। अभी ये सीआईएसएफ के फायरमैन वाले साथियों का है। अभी एचसीएम वाले साथियों की भी बात करेंगे। देखिएगा ये पूरा नोटिस है जो ऑफिशियली तरीके से यहां पर जारी हो चुका है, और ये नोटिस आप लोग देख सकते हैं सीआईएसएफ ट्रेनिंग कैलेंडर 2026। अभी बात करेंगे हम सीआईएसएफ एचसीएम के बीएसएफ के थ्रू आपकी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एसआई की जो वैकेंसियां भरी जाएगी उनकी ट्रेनिंग कब तक होगी, मतलब कब तक आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। मतलब आपका रिटन एग्जाम, आपका टाइपिंग टेस्ट और आपका मेडिकल टेस्ट और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप 2026 में अगर आप भी सीआईएसएफ बीएसएफ सीआरपीएफ के तौर पर एचसीएम पद पर भर्ती होना चाहते हैं, हवलदार बनना चाहते हैं, तो ये बेस्ट एग्जाम का प्लेटफॉर्म स्पेशल एचसीएम एसआई वाले साथियों के लिए टारगेटेड बैच लेके आया। पिछला हवलदार बैच आपने देखा होगा, अभी नया हवलदार बैच 2.0 स्टार्ट हो चुका है। ये एक टारगेटेड और डेडिकेटेड बैच है जो 2024-25 के नए सिलेबस पर आधारित है, जिसमें सारी की सारी क्लासें आपको टॉपिक वाइज मिल जाएगी, 500 सब्जेक्ट और वही टॉपिक पढ़ाए गए जो आपके सिलेबस में दिए गए हैं, आपके नोटिफिकेशन में दिए गए। इसी में आपको 100+ सब्जेक्ट वाइज मिनिमम टेस्ट, पीडीएफ नोट, टायर सीरीज, संडे टू संडे लाइव टेस्ट और 50 नवीनतम पैटर्न पर आधारित टेस्ट भी इस बैच में मिलेंगे, वो भी मात्र और मात्र 399 रुपए में। तो बचे हुए दिनों में आप एक बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं बेस्ट एग्जाम के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर और ये हवलदार बैच 2.0 ज्वाइन करके, जहां से आप एक बेहतरीन तैयारी करके एक अच्छा स्कोर खड़ा करके पहली बार में एचसीएम एसआई के पद पर भर्ती हो सकते हैं। तो एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, या प्ले स्टोर पे जाके भी आप बेस्ट एग्जाम सर्च कर सकते हैं। कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत या डाउट रहता है इस नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज या कॉल कर सकते हैं। हमारी टेक्निकल टीम आपको 24 आवर सपोर्ट करती रहेगी। अभी मैं आप लोगों को लेके चलता हूं। देखिएगा अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर पहली वैकेंसी आप लोगों की बात करेंगे, पॉइंट नंबर 6 देखना एक बार कि बेसिक, यहां से देखना एक बार ध्यान से
कि बेसिक कोर्स एएसआई और स्टेनो 2024 की भर्ती का ये आपकी 25 वीक की आपकी ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग कितनी तारीख से शुरू हो रही है? तो 27 अप्रैल 2026 से आपकी ट्रेनिंग शुरू होगी एएसआई वाले साथियों की। अगर मैं एचसीएम वाले साथियों की बात करता हूं तो देखिएगा, बेसिक कोर्स हेड कोस्टल मिनिस्ट्रियल 2024, ये बेसिक जो आपकी ट्रेनिंग शुरू होगी एनसीएम वाले साथियों की, वो आपकी भी 25 वीक की होने वाली है और ये ट्रेनिंग भी आपकी शुरू हो जाएगी 27 अप्रैल 2026 तक। इसका मतलब इस कैलेंडर के अकॉर्डिंग बात करें तो भाई भर्ती का प्रोसेस चल जरूर रहा है, लेकिन ये आप लोगों की जो ट्रेनिंग है ये 24 अप्रैल, यहां पर देखिएगा 27 अप्रैल तक आप सभी का पूरा प्रोसेस कंप्लीट होके फाइनली आप लोगों की ट्रेनिंग भी शुरू हो जाएगी। अभी आप लोगों को पता है अक्टूबर महीना चल रहा है, लगभग जैसे ही आप लोगों की एग्जाम, जैसे ही कोई ना कोई कंपनी, जो कोई ना कोई एजेंसी जो आपको एग्जाम आपका कंडक्ट करवाएगी, वो चॉइस होने के बाद में ज्यादा समय नहीं लगेगा, क्योंकि एग्जाम होने के बाद में रिजल्ट में केवल उतने ही बच्चे पास करेंगे जितने नोटिफिकेशन में दिए गए, 10 और 30 गुना बच्चे जिनको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा, और टाइपिंग में जो साथी पास होंगे उन्हीं साथियों को मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा और फाइनल मेरिट लिस्ट आते ही आप सभी की ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी। इसलिए यह भर्ती प्रक्रिया काफी जल्दी चलेगी एग्जाम होने के बाद में, और आशा है कि लगभग नवंबर या दिसंबर में आपका एग्जाम है वो बीएसएफ कंडक्ट करवा सकती है। तो ये कैलेंडर है, इसके अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं तो भाई ये आपकी फाइनली जो ट्रेनिंग तक की पूरा प्रोसेस अभी 27 अप्रैल तक चलने वाला है। तो अपनी तरफ से रिटन एग्जाम की तैयारी अच्छे से शुरू रखें, क्योंकि सभी जो आपके फोर्सेज है वो अपने अपने ट्रेनिंग के कैलेंडर है वो जारी कर दिए हैं, और लगभग सभी में यही बताया गया कि 2026 अप्रैल तक आप लोगों की ट्रेनिंग वगैरह भी शुरू हो जाएगी। इसके साथ ही मैं आप लोगों को बता देता हूं, जो साथी बीएसएफ एचसीएम एएसआई वाली भर्ती के लिए तैयारी करना चाहते हैं उन सभी के लिए जो बेस्ट बुक है वो आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगी। फ्लिपकार्ट पे आपको जाना है, सर्च क्या करना है, बीएसएफ एचसीएम बुक 2025, जैसे ही सर्च करेंगे ये बेस्ट सेलर अवार्डेड बुक आपको देखने को मिल जाएगी। संपूर्ण स्टडी गाइड है जो एक ही बुक में सारे के सारे वो चैप्टर कवर किए गए, हर एक वो टॉपिक कवर किया गया, इसी बुक में प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा। 2023 का ओरिजिनल पेपर भी सॉल्यूशन के साथ मिल जाएगा, पीवाईक्यू एमसीक्यू क्वेश्चनों के साथ में 2100 प्लस महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का संग्रह भी मिल जाएगा। तो अभी बचे हुए दिनों में ये बुक आपके सिलेक्शन के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर आप टारगेटेड चीजें पढ़ोगे तो आप कम समय में एक बहुत अच्छा स्कोर खड़ा कर सकते हैं, क्योंकि इसमें 500 सब्जेक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। और ये बुक अभी फ्लिपकार्ट पर आपको मिल रही है बीएसएफ एचसीएम बुक 2025, सर्च करेंगे तो लगभग 180 रुपए के लगभग ये बुक आपके घर तक आ जाएगी। अब इसके बाद में दोस्तों भर्ती प्रक्रिया से जुड़ा आपका कोई भी डाउट है बिल्कुल आप कमेंट करके आप मैं जरूर बताना। ये जो अपडेट है ये मैं ऑफिशियली अपडेट है और ये मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड करवा दूंगा। तो जिन साथियों ने टेलीग्राम ग्रुप नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना, वहां पर ये पूरी जानकारी आपको डिटेल से देखने को मिल जाएगी। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।